हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके भी मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, वॉइस प्रॉब्लम आ रही है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो गाइस, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 2 से 3 तरीके, किसी न किसी तरीके से आप सही कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने वाले हैं। तो गाइस, सबसे पहला तरीका चलिए हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहला तरीका यही है कि आपको अपने फ़ोन में ईयरफ़ोन लगाना है। देखिए, यहाँ पर मैंने इस प्रकार का ईयरफ़ोन लगाया हुआ है। ईयरफ़ोन लगाना है, फिर आपको ईयरफ़ोन को घुमाना है। ईयरफ़ोन को एक बार घुमाएंगे अपने फ़ोन में लगाने के बाद, तो चेक करना गाइस यहाँ पर सही हुआ है कि नहीं। फिर देखिए, घुमाने के बाद आपको अपने वॉल्यूम बटन को, जिससे आवाज़ बढ़ाते हैं, उसको क्लिक करना है। फिर यहाँ से आपको जितने भी वॉल्यूम है सबको यहाँ पर बढ़ाकर चेक कर लेना है। फिर गाइस, आप क्या करना, किसी गाना को प्ले करके एक बार सुन लेना कि आवाज़ सही से आ रहा है कि नहीं। अब इतना करने के बाद आपको अपने ईयरफोन को निकाल लेना है, फिर चेक करना कि आवाज़ वाली प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। अगर इतना होने के बाद भी नहीं हो रही है सही, तो फिर क्या करना है, अपने पावर वाली बटन को प्रेस करना है, दबाना है, जिससे आप मोबाइल को लॉक करते हैं। कोई भी फ़ोन हो आपका, जैसे ही इतना करेंगे तो आपके फ़ोन में रीस्टार्ट या रिबूट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आपका फ़ोन रीस्टार्ट या रिबूट हो जाएगा। आपके सेटिंग में अगर कोई प्रॉब्लम रहेगी तो वो सही हो जाएगी। कभी कभी होता है, ऐसे ही ठीक हो जाता है। फिर गाइस देखिए, अब इतना करने के बाद चेक करना सही हुआ है कि नहीं। अगर फिर भी सही नहीं होगा तो फिर आपको क्या करना है, अपने सेटिंग में जाना है। फिर आपको यहाँ पर खोजना है एडिशनल सेटिंग। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर एडिशनल सेटिंग नहीं मिल रही है, तो आप सर्च बॉक्स में क्लिक करके अगर लिखेंगे यहाँ पर रीसेट, अगर रीसेट लिखेंगे तो यहाँ पर आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपके फ़ोन में एडिशनल सेटिंग है तो एडिशनल सेटिंग में जाना है। फिर आना है नीचे और सबसे नीचे बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है। फिर क्लिक करना है सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट। इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स और देखिए रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रीसेट कर देना है। जैसे ही आप इतना कर लेते हैं, आपका फ़ोन हो सकता है स्विच ऑफ हो जाए या फिर स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो। अगर आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाए तो स्विच ऑन कर लेना है, या फिर अपने आप ही स्विच ऑन हो जाएगा और जो भी आपकी प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। गैस, ये सभी देखिए जो मैंने आपको बताया तरीका, किसी न किसी तरीके से सही कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।